तो वेल फ्रेंड दोस्तों, आज फिर हम बनाने वाले हैं अदरक वाली चाय। तो बहुत ही टेस्टी होने वाली है। तो आइए दोस्तों देखते हैं। देखिए, हम सबसे पहले डालेंगे, हमने दूध लिया हुआ है एक बर्नर में और भगोने में दूध लिया हुआ है। और दोस्तों इसमें अदरक डालेंगे और इसमें लौंग, इलायची, और बहुत ही टेस्टी होने वाली है, जिससे आपकी अगर डाल के पिएंगे तो सर्दी बिल्कुल गायब हो जाएगी। देखिए, अभी ठंड के दिनों में सर्दी खांसी, बहुत सारे लोग कहते हैं ना सर्दी हो गई, खांसी हो गई। तो देखो, इसमें एक थोड़ी सी अदरक और दो इसमें लौंग अच्छे कुट लें, इस तरह से अच्छे कुट लें और इसमें कुछ पत्ती डाल दें तो आपकी सर्दी खांसी तुरंत गायब। देखो, सर्दी और खांसी, बहुत सारे बच्चों को सर्दी हो जाती है, किसी को खांसी हो जाती है ना। तो देखिए, सर्दी और खांसी आपकी बिल्कुल गायब हो जाएगी। देखिए, और शक्कर कम डालें। शक्कर इसमें दोस्तों कम डालें, क्योंकि फीकी चाय बहुत ही टेस्टी होती है। क्योंकि शक्कर कहते हैं कि मीठा जहर है, तो शक्कर बहुत कम खानी चाहिए। और दोस्तों देखने वाले हैं कि कितनी टेस्टी चाय बनने वाली है। और अब हम इसमें डालने वाले हैं अदरक और जो दोनों का हमने जो पेस्ट किया हुआ था, पेस्ट इसमें डालने वाले हैं। बहुत ही टेस्टी चाय बनने वाली है। और दोस्तों ये सबसे पहले सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, क्योंकि इसमें सर्दी खांसी बुखार जो आते हैं, दर्द, ये सारी जो बीमारी होती है सारी दूर हो जाती है। खासकर सर्दी के दिनों में जो हमने ये डालने वाले इसमें अदरक और लौंग का जो पेस्ट है ये डाल दिया है, और बहुत ही टेस्टी चाय बनने वाली है। तो दोस्तों आप भी अपने घर पर बनाते रहिए और पीते रहिए, क्योंकि सर्दी ठंडे और अदरक बहुत ही मार्केट मिल जाती है, आपको बहुत ही सस्ती अदरक मिल जाती है और बहुत दिन चलती है। 10 रुपये की अदरक लाओ, बहुत दिन चलती है, 2-3 दिन चल जाए, 4-5 दिन तो चली जाती है। तो अदरक बहुत ही टेस्टी होने वाली है। और दोस्तों देखते हैं इसमें चाय का कितना अच्छा कलर आने वाला है। और सर्दी खांसी वाले तो बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है, क्योंकि अभी सर्दी गायब हो जाएगी, खांसी गायब हो जाएगी अगर 3 दिन चाय पी ली, ऐसी कड़क चाय। देखो, सर्दी खांसी और कड़क चाय, जिसको बोलते हैं कड़क चाय। तो दोस्तों एक और ट्रिक मैं बताने जा रहा हूँ आपको चाय के बारे में, जो बहुत ही स्पेशल रहने वाली है। कि चाय को आप एक छन्नी नहीं, 2 छन्नी में छानें। चाय को 2 छन्नी में छानें, है ना। चाय को छानने के लिए आप 2 छन्नी का यूज़ करें, क्योंकि 2 छन्नी बहुत ही बेस्ट रहेगी। क्योंकि एक छन्नी में चाय की पत्ती निकल जाती है। तो इस तरह कप रखें अपन और 2 छन्नी से चाय छाने। तो देंगे दोस्तों, अब आज की चाय आपको कैसी लगी, आपकी सर्दी गायब हुई या नहीं हुई, कमेंट जरूर कीजिएगा। थैंक यू।